अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे जी। तो यूनुस इंस्टीट्यूट पर आपको खुशामदीद। मेरा नाम है आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो के अंदर हम इंशाल्लाह एक अहम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। वो टॉपिक क्या है कि बच्चे कह रहे हैं क्या सर अब जो है ना यूईटी यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी उसके अंदर टाइपिंग टेस्ट होंगे या फिर नहीं होंगे, क्योंकि सिर्फ एक ज़िले का मेरा ख्याल है यूईटी में हुआ है, बाकी सारे जो हैं वो पीपीएससी हेड ऑफिस में ही हो रहे हैं। तो अभी भी जो अपडेट आई है उसके अंदर भी जो आपके पास अपडेट के अंदर ये है कि सारे के सारे टेस्ट जो हैं वो पीपीएससी हेड ऑफिस के अंदर ही हैं जी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि जितने भी वीडियोज़ आप तक टाइमली पहुंच सके। अब यहाँ पर जो मेन टॉपिक है ना वो है यूटी का। अभी तक मेरी इतलात के मुताबिक 95.5% या 95% चांस ऐसे हैं जी कि आपका जो टेस्ट है ना अब यूईटी में नहीं होंगे। मेरी इतलात के मुताबिक अभी तक, कल को पीपीएससी कुछ भी कर सकता है। पीपीएससी इज़ एन इंडिपेंडेंट इदारा, पीपीएससी गवर्नमेंट का इदारा है। अभी देखें ना इतने सारे ज़िले रहते हैं, तो अभी तक पीपीएससी के इतलात के मुताबिक यूईटी में अब मज़ीद टेस्ट नहीं होंगे, क्योंकि यूईटी देखें ना अब अगर पीपीएससी हेड ऑफिस है तो पीपीएससी हेड ऑफिस में जब टेस्ट हो रहे हैं तो आसानी के साथ वो कंडक्ट कर रहे हैं। तो बेसिकली जो है ना वो मुझे लगता है, जो मेरा ओपिनियन, अब ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट जो होंगे वो पीपीएससी हेड ऑफिस में ही होंगे, अब यूईटी में टेस्ट नहीं होंगे। अब आपको क्या फ़ायदा है पीपीएससी हेड ऑफिस में टेस्ट होने का? पीपीएससी में जो हेड ऑफिस में जी टेस्ट होने का फ़ायदा ये है कि वहाँ पर यूज़ हो रहा है जी नॉर्मल डेल का कीबोर्ड, वहाँ पर कोई और तरह का स्टाइलिश कीबोर्ड यूज़ नहीं हो रहा। तो आपको जो सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है जी आपको कि उधर जो बेसिक फ़ायदा है वो आपको है इस कीबोर्ड का फ़ायदा। ये जो डेल वाला कीबोर्ड है ना, ये वाला आपको पता है ये कीबोर्ड यूज़ हो रहा है जी पीपीएससी हेड ऑफिस के अंदर, और बच्चे इस वजह से परेशान हैं। वो पूछ रहे हैं कि सर क्या अब यूईटी के अंदर टेस्ट होंगे या नहीं होंगे। तो 95% चांसेस हैं कि वहाँ पर अब टेस्ट नहीं होंगे, अब हेड ऑफिस के अंदर ही होंगे, क्योंकि अभी टाइम है पीपीएससी के पास। पीपीएससी साथ में इंटरव्यूज़ भी कंडक्ट कर रहा है, साथ में रिजल्ट्स भी दे रहा है, और आहिस्ता आहिस्ता वो यूईटी के अंदर जो है हेड ऑफिस उसके अंदर टेस्ट भी कंडक्ट कर रहा है टाइपिंग टेस्ट के जी। तो आप खुश हो जाएं, आप लोगों को अभी टाइपिंग टेस्ट जो है वो आप इसी कीबोर्ड के ऊपर प्रैक्टिस करते हैं। ये जो आपका कीबोर्ड, ये जो जिसे बच्चे एन कटर बोलते हैं या फिर इसका कोई और नाम है स्पेसिफिक, मैं तो इसे डेल का कीबोर्ड ही बोलता हूँ। अगर आपको इसका कोई और नाम है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप इसको क्या बुलाते हैं। तो बाकी ये अभी तक ये इतलात हैं कि वहाँ पर होगा हेड ऑफिस में, और हेड ऑफिस में होने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये कीबोर्ड का ही है, क्योंकि यूईटी में और कीबोर्ड यूज़ हो रहे हैं और उस वजह से बच्चे परेशान हैं कि सर क्या वहाँ पर अब टेस्ट होंगे या नहीं होंगे। तो अभी तक इतलात के मुताबिक जी वहाँ पर टेस्ट नहीं होंगे, हेड ऑफिस में ही होंगे। यही थी मेरी आज की वीडियो। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।